हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सनी। मैं वीडियो बनाता हूँ फ़नी। तो आज फिर से वीडियो बनाने हम लोग आए थे, लेकिन पहुँचते ही होने लगी है बारिश। तो बारिश हो रही है यानी कि किसानों का हो रहा है फ़ायदा। बहुत दिनों बाद मेरे गांव में हुई है बारिश, तो हम लोग वीडियो शूट नहीं कर पाए आज, क्योंकि बारिश इतना तगड़ा हो रहा था कि हम लोगों का वॉइस ही नहीं सुना रहा था उसमें। इसीलिए हम लोग वीडियो नहीं बना पाए। तो बारिश का एंजॉय लिए और वापस चले आए।